Hello my dear students, today I am going to explain the chapter number 3 of class 10 to story about flying. इसमें दो स्टोरी है. फर्स्ट स्टोरी इज हिज फर्स्ट फ्लाइट विच हैज़ बीन रिटन बाय द लेम ऑफ फ्लेट्री एंड सेकेंड स्टोरी इज ब्लैक एरोप्लेन विच हैज़ बीन रिटन बाय द फेडरिक फॉर्सिथ. तो ये मैं दो स्टोरी आपको एक्सप्लेन करूँगी. हिज फर्स्ट फ्लाइट में क्या है, एक यंग बर्ड है, शेग्यूल यंग बर्ड था. ही ऑलवेज अफ्रेड टू फ्लाई, वो हमेशा उड़ने से डरता था. ही डोंट हैव अ करेज, उसके पास बिल्कुल हिम्मत नहीं थी. ही डोंट हैव अ ट्रस्ट ऑन हिज विंग्स, उसको अपने विंग्स पे भी भरोसा नहीं था. तो इन दिस स्टोरी यू विल सी हाउ ही ओवरकम हिज फियर एंड ही टेक हिज फर्स्ट फ्लाइट. इस स्टोरी में आप देखेंगे कैसे उसने अपना फियर जो है उसको ओवरकम किया और फर्स्ट फ्लाइट ली. द यंग शेग्यूल वॉज अलोन ऑन हिज लेज. His two brother and his sister has already flown away the day before. He had been afraid to fly with them. Somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge, attempted to flap his wings, he became afraid. Young Segul जो था अपनी ledge पे अकेला था. Segul एक sea bird है जो कि अपनी ledge means a part of a rock that is a jutting out, means एक शिखा फलक पे वो अकेला था, बैठा हुआ था. His two brother, उसके ब्रदर और उसकी जो सिस्टर्स थी वो एक दिन पहले ही वो पहले उड़ चुके थे. He had been afraid to fly with them, वो हमें उनसे साथ उड़ने में डरता था. Somehow when he had टेकन अ लिटिल रन, जैसे ही वो थोड़ा सा चलता था फॉरवर्ड आगे की तरफ, टू द ब्रिंक ऑफ द लेज, लेज के किनारे पे, ही अटेम्प्टेड टू फ्लैप, और अपने पंख को फड़फड़ाना स्टार्ट करता था, फ्लैप करना स्टार्ट करता था. तो ही बिकेम अफ्रेड, वो डर जाता था. द ग्रेट एक्सपेंस ऑफ द सी स्ट्रेच डाउन बीनीथ, उसको ऐसा लगता था कि जो सी का एक्सपेंस है, फैलाव है, वो बहुत ज़्यादा गहरा है, बहुत ज़्यादा बीनीथ से गहरा. इट वॉज सच अ लॉन्ग वे, बहुत लंबा रास्ता है. माइल्स डाउन, बहुत नीचे की तरफ, माइल्स लॉन्ग वे. ही फेल सर्टेन दैट हिज विंग्स वुड नेवर सपोर्ट हिम, उसको ऐसा लगता था कि उसके विंग्स उसे बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करेंगे. सो ही बेंट हिज हेड, वो अपना सिर झुका देता था. एंड रैन अवे बैक टू द लिटिल हॉल अंडर द लेज वेयर ही स्लिप्ड एट अ नाइट. वो अपना सिर झुका देता था और वापस उस हॉल की तरफ चला जाता था, अपने लेज की तरफ जहाँ पर वो रात में सोता था. इवन व्हेन ही ईच ऑफ हिज ब्रदर हिज लिटिल सिस्टर हुज विंग्स वर फार शॉर्टर, इवन उसके जो दो ब्रदर्स और सिस्टर्स थे उनके विंग्स काफ़ी छोटे थे, फिर भी दे रैन टू द ब्रिंक, वो किनारे पे जाते थे. एंड फ्लैप्ड, अपने विंग्स को फड़फड़ाते थे. एंड फ्लू अवे, उड़ जाते थे. ही फेल टू मस्टर्ड अप, वो उनके साथ इकट्ठा नहीं हो पाता था, इकट्ठा होके एक करेज, हिम्मत नहीं ला पाता था. एंड टू टेक दैट प्लंक्स विच अपीयर्ड हिम टू बी सो डेपरेट, वो बिल्कुल भी मेहनत नहीं कर पाता था. वो बिल्कुल भी प्लंज मीन्स ना तो वो डाइव उड़ पाता था और ना ही जंप कर पाता था जिससे वो रास्ता पार कर सके. हिज फादर एंड मदर हैड कम अराउंड, उसके पापा और मम्मी उसके पास आते हैं, उसको कहते हैं कॉल हिम शेयरली. शेयरली एक शार्प वॉइस, तीखी आवाज में चिल्ला के बोलते हैं. अनब्रेडिंग हिम, उसको रिबुक करते हैं, उसको स्कोल्ड करते हैं. थ्रेटिंग हिम, उसको डराते हैं कि वी विल लेट हिम स्टार्व ऑन हिज लेज, मैं तुम्हें इस लेज पे अकेला छोड़ दूंगा, भूखा छोड़ दूंगा. अनलेस ही फ्लू अवे, अगर वो यहाँ से उड़ा नहीं. बट फॉर द लाइफ ऑफ हिम ही कुड नॉट मूव, फिर भी वो वहां से मूव नहीं करता. दैट वॉज अ 24 आवर्स, 24 घंटे 24 अगो. सिंस देन नोबडी हैड कम नियर हिम, जैसे ही 24 आवर्स हो जाते हैं, दिन हो जाता है, कोई भी उसके पास नहीं आता. द डे बिफोर ऑल द डे लॉन्ग ही वॉज वॉच्ड हिज पेरेंट्स, पूरे दिन वो अपने पेरेंट्स को बस एक टकटकी लगा के बैठा रहता है कि कब उसके पेरेंट्स आएंगे अपने उसके ब्रदर और सिस्टर्स के साथ और उसको परफेक्ट करेंगे इस आर्ट में और उसको सिखाएंगे हाउ टू स्किम द वेव्स, कि इन वेव्स को किस तरीके से स्किम करना है, कैसे हल्के से छूते हुए निकलना है. टू डाइव, उड़ने की आर्ट उसको सिखाएंगे. द वेव्स, हाउ टू डाइव फॉर अ फिश, फिश को कैसे डाइव करना है, कैसे कैच करना है, कैसे उसको खाना है. ही हैड इनफैक्ट सीन हिज ओल्डर ब्रदर, वो इनफैक्ट अपने ओल्डर ब्रदर को देखता है जिसने फर्स्ट हियरिंग को कैच किया. हियरिंग का मतलब क्या है, सॉफ्ट फाइन शी फिश को कैच करा और डेवोर इट, और उसको डेवोर करा मीन्स उसको क्विकली उसने खाना शुरू करा. स्टैंडिंग ऑन अ रॉक, रॉक पर वो स्टैंड था. वाइल हिज पेरेंट्स सर्कल्ड अराउंड रेजिंग अ प्राउड कैकल, और उसके जो पेरेंट्स होते हैं जो उसी के आसपास सर्कल होके वो जोर से प्राउडली कैकल करते हैं, प्राउडली कैकल करते हैं, उसको मोटिवेट करते हैं. कैकल मीन्स अपनी आवाज़ में वो उसको
प्राउड फील कराता है ना। ऑल द मॉर्निंग, पूरी मॉर्निंग द होल फैमिली हैड वॉक अबाउट ऑन अ बिग प्लेट्यू मिडवे डाउन टू द अपोजिट क्लिफ टॉन्टिंग हिम विद हिज क्वाडियस। और उसका भाई को प्राउड फील कराया जाता है। पूरी मॉर्निंग जो फैमिली होती है जब वो बिग प्लेट्यू पे जाती है तो उस अपोजिट क्लिफ से वो उस सेग्युल वर्ड को टॉन्ट करती रहती कि तुम जो हो एकदम कोवार्ड हो। उसकी कोवार्डियस में, उसकी लैक ऑफ करेज, उसकी कायरता पे उसको टॉन्ट किया जाता है। द सन वॉज नाउ असेंडिंग, सन जो है अब असेंडिंग कर रहा है, राइज कर रहा है, उठ रहा है और ब्लेजिंग हो रहा है, मतलब बर्निंग, हीट निकल रही है। और जो हीट जो है वो साउथ साइड से निकल रही। ही फेल्ट अ हीट, सेग्युल जो है उसकी हीट को महसूस कर रहा है। ही हैड नॉट ईटन, उसने कुछ नहीं खाया है प्रीवियस नाइट फॉल से, पिछली रात से। ही स्टेप्ड स्लोली, वो एकदम से स्लोली स्टेप करता है, पीछे की तरफ अपने पैर खींचता है, फिर वही अपने लेज के किनारे पे चला जाता है। स्टैंडिंग ऑन वन लेग, एक लेग पे खड़ा हो जाता है, दूसरे लेग को उसमें हाइड करके अपने विंग्स में छुपा लेता है। एंड ही क्लोज्ड वन आई, वो अपनी एक आंख बंद कर लेता है। देन द अदर एंड प्रिटेंडेड टू बी फॉलिंग asleep, ऐसा लग रहा है कि जैसे वो सो रहा हो। स्टिल दे लुक नो नोटिस ऑन हिम, फिर भी कोई भी उस पर कोई नोटिस नहीं कर रहा है। ही सॉ हिज टू ब्रदर, वो अपने दो ब्रदर्स को देख रहा है, अपनी सिस्टर्स को देख रहा है जो कि प्लेट्यू पे लाइंग कर रहे हैं। वो अपने हेड से डोजिंग कर रहे हैं। डोजिंग मीन्स स्लीपिंग उसमें है, हाफी ले रहे हैं। एंड जो उसके फादर है वाज प्रीनिंग, फादर जो है वो उसको प्रीनिंग कर रहे हैं, उनको संवार रहे हैं, उसके जो फैदर्स है उसको साफ कर रहे हैं। सिर्फ एक उसकी मदर ही है, ओनली हिज मदर वाज लुकिंग एट हिम, उसकी मदर ही है जो उसको देख रही है। शी वाज स्टैंडिंग ऑन अ लिटिल हाई हम्प ऑन द प्लेट्यू, जो उसकी मदर है वो उठी हुई एक चट्टान है। हम्प मीन्स उठी हुई एक चट्टान, रेज्ड रॉक, उस पे वो बैठी हुई है, खड़ी हुई है उस प्लेट्यू पे। और हर वाइट ब्रेस्ट थ्रस्ट फॉरवर्ड हिम, और वो माँ है तो उसका मन तो हो ही रहा है कि उसके पास जाने का। तो वो क्या करती है, नाउ एंड अगेन शी टॉर अ पीस ऑफ फिश, वो एक मछली का जो टुकड़ा है उसको टॉर करती है और अपने फैट फीट पर गिर देती है। देन स्क्रैप्ड ईच साइड, और उसको सारी साइड से स्क्रैप्ड करती है, रगड़ती है। स्क्रैप्ड मीन्स रब्ड करती है, तीखे तरीके से उसको कट करती है। तो जैसे ही यंग शेग्युल इस साइट को देखता है, इस नज़ारे को देखता है, तो वो एकदम मैड हो जाता है। बिकॉज ही लव टू टीयर फूड, क्योंकि उसको खाने को टीयर करना बहुत अच्छा लगता है, स्क्रैम्पिंग करना बहुत अच्छा लगता है। एंड अपनी बीक से एंड अगेन टू वेट इट, और वेट मीन्स शार्प करके उसको काटना अच्छा लगता है। तो वो अपनी आवाज से निकालता है ग ग ग। ही क्राइड बेगिंग हर टू ब्रिंगिंग अप सम फूड, वो चिल्लाता है, बैक करता है कि भाई मुझे वो फूड दे दो ग्वाल को। शी स्क्रीम्ड बैक डेरिवियसली, वो बहुत तेज, स्क्रीम मीन काफी, क्राइड चिल्लाता है, डेरिवियसली मीन्स स्क्रॉनफुली, निंदा से। शी स्क्रीम्ड, उसकी माँ जो होती है वो उसको निंदा से स्क्रीम्ड करती है। बट ही केप्ट कॉलिंग प्लेंटिवली, वो फिर भी अपसेडली, उदास तरीके से वो बोलता रहता है। आफ्टर अ मिनट, जैसे ही एक मिनट होता है, ही अटर्ड अ जॉयफुल स्क्रीम, वो एक मिनट बाद एकदम जॉयफुल स्क्रीम मतलब चीखता है, जॉयफुली चीखता है। हिज मदर हैड पिक्ड अप अ पीस ऑफ द फिश, उसकी मदर जो होती है वो फिश का टुकड़ा पिक कर लेती है और उसके अक्रॉस जो होती है वो फ्लाई करते हुए जाते हैं। ही लीन्ड आउट, आप देख रहे हैं पिक्चर में कि वो कैसे आती है। ही लीन्ड आउट ईगरली एंड ट्रैपिंग द रॉक विद हिज फीट, वो उस फिश को खाने के लिए बहुत ज़्यादा ईगर है। तो वो रॉक को क्या करता है, ट्रैपिंग करते हुए अपने पैर से जाता है। ट्राई टू गेट नियर टू हर, वो कोशिश करता है अपनी मदर के नियर जाने में, उसके पास से फ्लू अक्रॉस, उसकी मदर जो होती है उसके पास से फ्लू कर रही होती है। व्हेन शी वाज जस्ट अपोजिट, जैसे ही वो उसके अपोजिट होती है, शी हॉल्टेड, वो क्या करती है, हॉल्टेड करती है। एंड हर विंग्स मोशनलेस, और अपने विंग्स को मोशनलेस कर देती है। जो पीस होता है फिश का जो उसकी बीक में होता है वो ऑलमोस्ट सेग्युल की बीक तक पहुंचने वाला होता है। वो वेट ही कर रहा होता है उस मोमेंट सरप्राइज में कि एकदम से शी डिड नॉट कम नियर, वो उसके पास नहीं आती है। और ये जो वो सेग्युल था वो एकदम मैड हुआ होता है हंगर की वजह से। तो और उसको उस फिश के खाने की बहुत ज़्यादा डाइव्ड होती है। तो विद अ लाउड स्क्रीम, जोर से चिल्लाते हुए फेल आउटवर्ड, वो एकदम से
बाहर की तरफ निकल जाता है, स्पेस में आउटवर्ड और डाउनवर्ड होता है। ये जो मॉन्स्ट्रस टेरर था उसके दिमाग में, उसने उसको क्या करा, सीज्ड हिम, उसको सीज्ड करा, सीज्ड हिम एंड हिज हार्ट स्टूड स्टिल, और उसका टेरर निकल गया, उसका दिल वहीं स्टिल था। ही कुड हियर नथिंग, अब उसको कुछ सुनाई नहीं दे रहा, बट इट वॉज ओनली लास्टेड अ मिनट, कुछ ही टाइम था। ही कुड हियर नथिंग। द नेक्स्ट मॉर्निंग ही फेल्ट हिज विंग, उसने देखा कि नेक्स्ट मोमेंट, अगले ही क्षण उसके विंग्स जो थे वो क्या होने लगे, फड़फड़ाने लगे। द विंड रस्ट अगेंस्ट हिज ब्रेस्ट फेदर, विंड जो है, जो कि बहुत तेजी से चल रही थी, वो उसके फेदर को छू रही थी, उसके स्टमक को छू रही थी। ही कुड फील द टिप्स ऑफ हिज विंग, वो अपने विंग्स को महसूस कर रहा था कि उसकी विंग्स कैसे एयर को काटते हुए जा रही है। ही वॉज नॉट फॉलिंग हेड लॉन्ग, अब वो अपना हेड पीछे की तरफ नहीं कर रहा था। ही वॉज सोरिंग ग्रेजुअली, वो उड़ रहा था डाउनवर्ड्स की तरफ, अपवर्ड की तरफ। ही वॉज सोरिंग ग्रेजुअली, सोरिंग मीन्स फ्लाइंग कर रहा था ग्रेजुअली, स्लोली स्लोली, धीरे धीरे डाउनवर्ड और आउटवर्ड की तरफ। ही वॉज नो लॉन्गर अफ्रेड, वो बिल्कुल भी नहीं डर रहा था। ही वॉज जस्ट फेल्ट अ बिट डिजी, अब वो भूखा था, थका हुआ था। तो ही फ्लैप्ड हिज विंग वंस, उसने दोबारा अपने पंख फहरा। ही सोर्ड अपवर्ड, ऊपर की तरफ उड़ता है और गाता है ग ग ग ग ग गाउल कॉल आ। हिज मदर स्टूप्ड पास्ट हिम, उसकी मदर जो है वो सुप्ड कर रही है, उसके पीछे से ही निकल रही है। ही आंसर्ड हर विद अनदर स्क्रीम, वो भी उसको चिल्ला के आंसर देता है। देन हिज फादर फ्लू ओवर हिम स्क्रीमिंग, उसके फादर भी वहां से क्राई करते हुए, चिल्लाते हुए उड़ के आ रहे हैं। सो वो देखता है कि उसके दो ब्रदर और सिस्टर भी उसके आसपास जो है मूव कर रहे, करवेटिंग एंड बैंकिंग, उसके ब्रदर जो है कर्व्स ले रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कूद रहे हैं, बैंकिंग कर रहे हैं एंड सोरिंग कर रहे हैं, सोरिंग कर रहे हैं एंड डाइविंग कर रहे हैं। तो देन ही कंप्लीटली फॉरगॉट, वो पूरी तरीके से भूल जाता है कि ही वॉज नॉट एबल टू फ्लाई, कि वो उड़ नहीं पाता था। और कमांडेड हिमसेल्फ, और वो अपने आप को कमांड कर रहा है टू डाइव, सोर एंड टू डाइव। ही कमांडेड हिमसेल्फ टू डाइव, सोर एंड कर्व, वो अपने आप को कमांड कर रहा है डाइव करो, सोर करो, कर्व करो, श्रिकलिंग श्रीली। ही वॉज नियर द सी नाउ, अब वो सी के पास पहुंच जाता है। फ्लाइंग स्ट्रेट, बिल्कुल सीधे की तरफ स्ट्रेटली फ्लाई करता है। जब वो स्ट्रेटली ओशन में फ्लाई करता है तो ही सॉ, उसको लगता है कि वास्ट ग्रीन सी जो है उसके बीनीथ है, उसकी जो लिटिल रिजेस है, उसकी जो छोटी छोटी रिजेस मीन्स लहरें हैं, वेव्स हैं, वो उसकी बीक को जो है वो टच करते हुए जा रही है। एंड कॉड एब्यूटली हिज पेरेंट्स, हिज मदर सिस्टर हैड लैंडेड, उसके पेरेंट्स और मदर और सिस्टर जो है वो लैंड हो जाते हैं ग्रीन फ्लोर अहेड ऑफ हिम। दे वर बिकॉनिंग टू हिम, वो लोग जो है उसको पुकार रहे हैं, बिकॉनिंग मीन्स कॉलिंग, उसको बुला रहे हैं, कॉलिंग श्रीली। ही डॉप्ड हिज लेग टू स्टैंड ऑन द ग्रीन सी, वो अपने पैर जो है वो ड्रॉप करता है कि उस ग्रीन सी पे वो स्टैंड हो। हिज लैंड सैंक, उसके जो पैर है वो डूब रहे होते हैं। स्क्रीम्ड विथ फ्राइट, वो डर रहा होता है। एंड अटेम्प्टिंग टू राइज, वो कोशिश करता है ऊपर आने की अपने विंग्स को फ्लैप करके, बट ही वॉज टायर्ड, वो बहुत थका हुआ है, हंगर से वीक है, तो ही कुड नॉट राइज, वो ऊपर उठ नहीं पाता, एग्जॉस्ट हो जाता है पूरी तरीके से, वो टायर्ड था बाय द स्ट्रेंज एक्सरसाइज, इस स्ट्रेंज एक्सरसाइज। हिज फीट सैंक इनटू द ग्रीन सी, उसके जो फीट है वो सैंक हो जाते हैं उस ग्रीन सी में, और उसकी बैली उस पानी को टच करती है, बस यहीं तक ही टच होता है। ही बस फ्लोटिंग ऑन इट, वो उस पर फ्लोट करने लग जाता है। उसकी फैमिली जो होती है वो स्क्रीमिंग, चिल्लाने लगती है, उसको प्रेज करती है, और अपनी अपनी बीक से उसको वो स्क्रैप ऑफ डॉग फिश जो है खाना, स्क्रैप मीन्स टुकड़े, उसको डॉग फिश के देते हैं। ही मेड हिज फर्स्ट फ्लाइट, इन दिस वे वो अपनी फर्स्ट फ्लाइट लेता है। तो ये स्टोरी में आपने देखा कि यंग शेग्युल जो हु हैज़ अ फियर, फियर उसके अपने अंदर से था, वो उड़ सकता था बट वो उसके अंदर करेज नहीं था। तो दैट द डाइव ऑफ मोटिवेशन व्हेन ही कम, जब उसके अंदर वो मोटिव आया, उसको वो फिश खानी थी और भूख के मारे स्टारवेशन था, तो ही अटेम्प्टेड टू टेक अ फर्स्ट फ्लाई, और उसने फर्स्ट फ्लाई लिया, उसने अपनी हिम्मत दिखाई एंड ही रिमूव्ड हिज फियर, और उसने अपना फियर रिमूव करा। तो ऐसा हर बर्ड्स के साथ होता है, इवन ह्यूमन में भी जो बेबी होता है हमेशा फर्स्ट स्टेप लेना मुश्किल होता है। व्हेन यू टेक द फर्स्ट स्टेप, उसके बाद कोई दिक्कत
नहीं आती है तो ये दीज आर द सम क्वेश्चन, यू विल ट्राई इट। नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द चैप्टर नंबर 3 ऑफ सेकेंड पोएम, सेकेंड स्टोरी मैं आपको समझाने वाली हूँ, द ब्लैक एरोप्लेन। अभी ये चैप्टर जो है वो ब्लैक एरोप्लेन है, जिसमें एक पायलट की कहानी है। वो पायलट अपने घर जाना चाहता है, ही वॉन्ट टू बैक टू द इंग्लैंड, और अपनी फैमिली के साथ एक ब्रेकफास्ट एंजॉय करना चाहता है, पर रास्ते में उसका कंपास सब खराब हो जाता है, उसके एरोप्लेन में फ्यूल भी खत्म होने वाला होता है, स्टॉर्म आ जाते हैं, क्लाउड्स एकदम ब्लैक हो जाते हैं, और वो रास्ता उसको समझ नहीं आता है, उसको कोई लाइट्स नहीं दिखती। तो सडनली उसको कोई एक ब्लैक एरोप्लेन नज़र आता है जिसकी कोई लाइट नहीं होती है, और वो उसके नक्शे कदम पर जाते जाते उस रास्ते को पार कर लेता है। और देखते हैं कि वो ब्लैक एरोप्लेन क्या था इस स्टोरी में। नाउ यू विल सी द मून वॉज कमिंग अप इन द ईस्ट। मून जो है वो ईस्ट में आ गया, बिहाइंड मी एंड द स्टार वॉज शाइनिंग। तो पायलट जो है वो अपना एरोप्लेन चला रहा है, वो बता रहा है कि मून जो है वो ईस्ट से निकल चुका है, स्टार्स भी शाइन कर रहे हैं, क्लियर स्काई है, देयर वाजंट अ क्लाउड इन द स्काई, स्काई में कोई क्लाउड नहीं है। आई वॉज हैप्पी टू बी अलोन हाई अप, मैं बहुत खुश हूँ कि मैं बहुत ऊपर हूँ, अकेले हूँ, और मैं अपनी कंट्री से अबव हूँ। आई वॉज फ्लाइंग माई ओल्ड डकोटा, वो अपने ओल्ड डकोटा एरोप्लेन को उड़ा रहा है फ्रांस से, और वापिस जा रहा है इंग्लैंड में। आई वॉज ड्रीमिंग ऑफ माई हॉलीडे, मैं अपने हॉलीडे का ड्रीम ले रहा हूँ। लुकिंग फॉरवर्ड टू बीइंग विद माई फैमिली, मैं सोच रहा हूँ कि कब मैं अपनी फैमिली के साथ जाऊँ और वो टाइम मेरा कितना अच्छा होगा। आई लुक्ड एट माई वॉच, मैं अपनी वॉच को देख रहा हूँ, 1:30 इन द मॉर्निंग, मॉर्निंग के 1:30 हो रहा है। आई शुड कॉल पेरिस कंट्रोल सून, मैंने पेरिस कंट्रोल सून को कॉल किया। आई थॉट, मैंने सोचा, आई लुक डाउन पास द नॉइज ऑफ द एरोप्लेन, मैंने देखा कि जो एरोप्लेन की नॉइज आ रही है, लाइट्स जो है बिग सिटी की उसके सामने आ गई है। रेडियो जो है उसने ऑन किया और उस पर उसने बोला, पेरिस कंट्रोल डकोटा DS 088 हेयर, कैन यू हेयर मी, आई एम ऑन द वे, मैं रास्ते पे हूँ। वॉइस रेडियो से आंसर आता है इमीडिएटली, DS 088 आई कैन हियर यू, मैं आपको सुन सकता हूँ। यू ऑट टू टर्न 12 डिग्री वेस्ट नाउ, अभी तुम्हें 12 डिग्री वेस्ट नाउ और जाना है, और DS 088 ओवर हो जाता है। फिर वो मैप चेक करता है, चेक द मैप एंड द कंपास चेक करता है, और अब अपना सेकंड और लास्ट फ्यूल टैंक उसका चल रहा होता है। ही टर्न द डकोटा 12 डिग्री वेस्टवर्ड, और वो अपने डकोटा एरोप्लेन को 12 डिग्री वेस्टवर्ड्स टर्न कर देता है। आई विल बी इन द टाइम, वो पूरा प्रिडिक्शन लेके चलता है कि मैं ब्रेकफास्ट के टाइम तक पहुंच जाऊंगा। आई गुड बिग इंग्लिश ब्रेकफास्ट, वो एक ब्रेकफास्ट जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। एवरीथिंग वाज गोइंग वेल, सब कुछ अच्छा चल रहा था, इजी फ्लाइट चल रही थी, क्लियर माउंटेन, क्लियर क्लाउड्स थे, कंपास भी सही था, सब कुछ फ्यूल भी सही था। पेरिस जो था वो 150 किलोमीटर था मेरे पीछे, मुझे क्लाउड दिख रहे हैं, लेकिन अब क्लाउड स्टॉर्म क्लाउड्स हो गए, दे वर ह्यूज, बहुत बड़े बड़े क्लाउड हो गए, दे लुक लाइक ब्लैक माउंटेन, वो ब्लैक माउंटेन की तरह मुझे दिखाई दे रहा है। आई न्यू आई कुड नॉट फ्लाई अप, मुझे पता है मैं नहीं उड़ पाऊंगा। आई डिड नॉट हैव एनफ फ्यूल, मेरे पास ज़्यादा फ्यूल नहीं है कि मैं नॉर्थ से साउथ की तरफ जाऊं या नॉर्थ की तरफ जाऊं। आई ऑट टू गो बैक टू द पेरिस, मुझे पेरिस वापस जाना पड़ेगा। आई थॉट बट आई वॉन्टेड टू गेट होम, लेकिन मैं घर जाना चाहता हूँ। आई वॉन्टेड दैट ब्रेकफास्ट, मैं वो ब्रेकफास्ट चाहता हूँ। आई विल टेक द रिस्क, मैं वो रिस्क लूंगा। आई थॉट एंड फ्लू दैट ऑल डकोटा स्ट्रेट इनटू द स्टॉर्म, मैंने सोचा और अपना ऑल डकोटा जो है वो मेरा एरोप्लेन उड़ाया, उस स्टॉर्म के बीच में से निकाला। इनसाइड द क्लाउड्स, क्लाउड्स के अंदर एवरीथिंग वाज सडनली ब्लैक, सब कुछ ब्लैक हो गया। इट वाज इम्पॉसिबल फॉर मी टू सी एनीथिंग, मेरे लिए मुश्किल हो गया है सब कुछ देखना। द ओल्ड एरोप्लेन जंप, पुराना एरोप्लेन जंप कर रहा है, ट्विस्ट कर रहा है एयर में। मैंने कंपास को देखा, आई कुडंट बिलीव, मैं बिलीव नहीं कर पा रहा। देखो सारा एटमॉस्फेयर ब्लैक हो गया है। कंपास को देखा, मैं बिलीव नहीं कर पा रहा। कंपास वाज टर्निंग राउंड राउंड राउंड, कंपास राउंड राउंड मूव कर रहा है। इट वाज डेड, कंपास डेड हो गया। इट वुड नॉट वर्क, अब वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा। द अदर इंस्ट्रूमेंट वर सडनली डेड टू, सारे इंस्ट्रूमेंट सब डेड हो गए। आई ट्राइड द रेडियो, मैंने रेडियो ट्राई करा। द पेरिस कंट्रोल कैन यू हियर मी, अब कोई आंसर नहीं आ रहा। देयर वाज नो आंसर, द रेडियो वाज डेड टू, रेडियो भी डेड हो गया। आई हैड नो रेडियो, नो कंपास, आई कुड नॉट सी वेयर आई वाज, मैं अब देख भी नहीं सकता, ना मेरे पास रेडियो है ना कंपास है, मैं कहाँ हूँ, मैं उस स्टॉर्म में खो गया हूँ। Then in the black clouds quite near me, अब वो काले बादल बिल्कुल मेरे पास। I saw another aeroplane, मुझे दूसरा एरोप्लेन नजर आ रहा है। It had no lights
ऑन इट्स विंग, उस एरोप्लेन की कोई लाइट्स नहीं, बट आई कुड सी इट फ्लाइंग, लेकिन मैं देख सकता हूँ कि वो उड़ रहा है नेक्स्ट टू मी, मेरे साइड में ही, उस स्टॉर्म में से। आई कुड सी द पायलट्स फेस, मैं पायलट का फेस देख सकता हूँ जो मेरी तरफ टर्न करके आ रहा है। आई वॉज वेरी ग्लैड, मैं बहुत खुश हूँ कि दूसरा पर्सन मुझे दिखाई दे रहा है। ही लिफ्टेड वन हैंड, वो अपना एक हाथ हिला रहा है और वेव कर रहा है, फॉलो मी, मुझे फॉलो करो। ही वॉज सेइंग फॉलो मी, वो कह रहा है कि मुझे फॉलो करो। ही नोज दैट आई एम लॉस्ट, वो जानता है कि मैं खो गया हूँ। आई थॉट, मैंने सोचा, ही इज ट्राइंग टू हेल्प मी, वो मेरे को बचाने की कोशिश कर रहा है। ही टर्न हिज एरोप्लेन सॉरली, उसने स्लोली अपना एरोप्लेन नॉर्थ की तरफ टर्न करा और वो जो एरोप्लेन था वो मेरे डकोटा के फ्रंट में आ गया। तो मेरे लिए बहुत आसानी हो गई कि मैं उसको फॉलो करके अपना रास्ता पार करूँ। आई वॉज वेरी हैप्पी टू गो, मैं बहुत खुश था जाने के लिए। स्ट्रेंज एरोप्लेन के फॉलो करते हुए मैं एक ओबीडिएंट बच्चे की तरह जा रहा था। आफ्टर हाफ एन आवर, आधे घंटे बाद, स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन वाज स्टिल देयर इन फ्रंट ऑफ मी इन द क्लाउड। स्ट्रेंज एरोप्लेन अभी भी मेरे सामने है क्लाउड्स के अंदर। नाउ देयर वाज ओनली एनफ फ्यूल इन द ओल्ड डकोटा, मैंने देखा कि बस सब कुछ ही एनफ फ्यूल है डकोटा टैंक में जिससे 5 to 10 मिनट्स और उड़ा जा सकता। आई वॉज स्टार्टिंग टू फील फ्राइटेंड अगेन, मैं फिर से डरने लगा। देन ही स्टार्टेड टू गो डाउन, वो नीचे की तरफ जाने लगा। आई फॉलो द थ्रू द स्टॉर्म, मैं उस एरोप्लेन को फॉलो करने लगा उस टाइम। सडनली आई केम आउट ऑफ द क्लाउड, सडनली क्या हुआ, मैं क्लाउड से बाहर आ गया। मैंने देखा 2 लॉन्ग स्ट्रेट लाइन, मुझे 2 स्ट्रेट लाइन नजर आ रही थी लाइट्स की मेरे सामने। इट वॉज अ रनवे, ये रनवे था। एन एयरपोर्ट, आई वॉज सेफ, मैं बिल्कुल सेफ था। आई टर्न टू लुक फॉर माई फ्रेंड, मैं अपने फ्रेंड को ढूंढ रहा था जो ब्लैक एरोप्लेन में था, लेकिन स्काई तो एम्प्टी था, वहां कोई नहीं था। द ब्लैक एरोप्लेन वॉज गोन, ब्लैक एरोप्लेन जा चुका था। आई कुड नॉट सी इट एनीवेयर, मुझे वो कहीं नहीं नजर आ रहा था। आई लैंडेड, मैं लैंड हुआ। वॉज नॉट सॉरी टू वॉक अवे फ्रॉम द ओल्ड डकोटा नियर द कंट्रोल टावर, मेरे को सॉरी फील नहीं हो रहा था। मैं ओल्ड डकोटा से उतरा और कंट्रोल टावर तक पहुंच। आई वेंट, मैं पहुंचा वहां। मैंने वुमेन से पूछा कंट्रोल सेंटर में वेयर आई वाज, मैं कहाँ हूँ। हु वाज द अदर पायलट वाज, वो दूसरा पायलट कौन था, मैं उसको थैंक यू बोलना चाहता हूँ। शी लुक्ड एट मी, वो मेरी तरफ देखते स्ट्रेंजली और हंसते। अनदर एरोप्लेन अप देयर इज इन दिस स्टॉर्म, उस स्टॉर्म में एक और एरोप्लेन। नो अदर एरोप्लेन, कोई अदर एरोप्लेन जो रात में था वो नहीं उड़ रहा था। योर्स वाज द ओनली वन, सिर्फ तुम्हारा ही एरोप्लेन वहां पर था। आई कुड सी ऑन द रेडर, मैंने रेडर पे देखा था। सो हु हेल्प मी टू अराइव देयर सेफली विदाउट अ कंपास और अ रेडियो, तो मेरी किसने मदद करी जो मैं सेफली बिना कंपास रेडियो के यहाँ पर आ गया। विदाउट एनी मोर फ्यूल इन माई टैंक, मेरे टैंक में भी बिल्कुल फ्यूल नहीं था। हु वाज द पायलट इन द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन, वो पायलट कौन था स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन में जो मेरे साथ उड़ रहा था विदाउट लाइट्स। तो ये चैप्टर था ब्लैक एरोप्लेन, जिसमें उस पायल नरेटर ने अपनी इच्छा, अपने में हिम्मत रख के एक रिस्क लिया और वो उस रिस्क से स्टॉर्म से निकलते हुए लैंड भी हो गया। तो वो ब्लैक एरोप्लेन कुछ नहीं था, वो ब्लैक एरोप्लेन उसी का ही एरोप्लेन था और जो उसको नजर आ रहा था वो वही था। और इट कैन बी अ मिरेकल ऑफ गॉड, ये गॉड का भी मिरेकल हो सकता है। दैट व्हेन द स्टॉर्म केम इन आवर लाइफ, व्हेन एनी काइंड ऑफ बैड कंडीशन in our life, it is a courage or we can say it is in ourselves, we fight from that and get overcome that situation। हम अपने आप ही उस सिचुएशन को ओवरकम करते हैं। तो वही नरेटर के साथ हुआ कि वो अपने अंदर के करेज से ही उस ब्लैक स्टॉर्मी क्लाउड से निकला और इंग्लैंड पहुंचा। तो I think I have cleared both these 2 poems. If you have any query, you can text on this, and thank you so much, dear students.